हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इलाहाबाद हाई कोर्ट का ग्रुप सी का रिज़ल्ट आ चुका है। तो अब हम आपको बताएंगे कि आप कैसे टाइपिंग में 50 आउट ऑफ 50 मार्क्स गेन कर सकते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमें हिंदी में 25 मार्क्स की टाइपिंग करनी है, जिसमें 250 वर्ड्स होंगे, और इंग्लिश में भी 25 मार्क्स है जिसमें 300 वर्ड्स होंगे। तो अगर हम 25 को 250 से डिवाइड करते हैं तो एक वर्ड के लिए आपको 0.1 मार्क्स मिलेगा, और वही अगर आपका एक वर्ड रॉन्ग होगा तो 0.1 मार्क्स ही डिडक्ट हो जाएगा। ठीक है। इसी तरह इंग्लिश में अगर आपको 300 वर्ड्स टाइप करने हैं, तो अगर आप ये देखते हैं कि एक वर्ड का कितना मार्क्स है, तो 0.08 मार्क्स एक वर्ड का है। इसका मतलब है कि जैसे ही आप एक करेक्ट वर्ड टाइप करेंगे तो आपको 0.08 मार्क्स मिल जाएंगे, और अगर आप एक वर्ड रॉन्ग करेंगे तो 0.08 मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे। चलिए इस चीज़ को हम एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए आपने 250 वर्ड्स टाइप किए हैं और आपके 5 वर्ड्स रॉन्ग हैं, तो 5 मल्टीप्लाइड बाय 0.1 दैट इज 0.5, तो आपके टोटल 25 मार्क्स से 0.5 मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे, तो आपका 24.5 मार्क्स स्कोर बनेगा। तो आई होप दोस्तों आपको ये मार्किंग स्कीम समझ में आई होगी। इसका मतलब दोस्तों, अगर आपकी स्पीड 30 WPM भी है और आप 10 मिस्टेक करते हैं तो आपका 0.1 टाइम्स 10, तो आपके जो है 1 मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे। इसका मतलब है कि आपके 25 माइनस 1 हो जाएगा और फिर आपको 24 मार्क्स ही मिलेंगे। इसका मतलब ये है कि आपको एक्यूरेसी पर फोकस करना है, स्पीड पर नहीं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। जय हिंद।